अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सैलाब आया हुआ है जनाब। राजपेट वाला मैं मौजूद हूँ। पानी का बहाव 3,70,000 क्यूसेक और पीछे आने वाला पानी तकरीबन 2 लाख और कुल मिला के 5.5 लाख क्यूसेक तक ये पानी जाएगा। तो अपना भी ख्याल करें और अपने मवेशियों का, अपने माल का ख्याल करें, अपने बच्चों का ख्याल करें। जो कच्चे के इलाके हैं खास कर